We are going to discuss the torque and angular momentum. We are going to discuss about torque and angular momentum for a system of particles. So, but we have studied about torque. Torque we have considered in a single particle so far. उसके लिए आपने torque को consider किया था. If you have a single particle that is rotating like this in a circle. So for that sake, you have studied that the torque on a single particle, torque is equal to R vector cross F vector, and the angular momentum L is equal to R vector cross P vector, and the relation between the torque and angular momentum is torque is equal to this is dL vector upon dt. So this is what we have studied so far. Now we are going to extend our discussion from the single particle to large number of particles. So this is what the single particle is. Now we are extending our discussions to this extended body. This is a rigid body. There are large number of particles. This is assembly of large number of particles are assembled over here. So we would like to discuss the torque and angular momentum on the basis of this structure, this rigid body. Okay, so for a system of n particles, how to write this expression? Let capital L is the angular momentum of the rigid body, and L1 is the angular momentum of mass 1, L2 is the angular momentum of mass 2, plus so and so on, Ln with the angular momentum of the nth particle. So here are different masses, mass M1, this is mass M2, this is some mass M3, this is some mass M, like that, right? So there are different masses. So I will mark this as equation number 1, and this is equal to, this sum could be written in a shortcut form, sum of all these, and it could be written like this, Li. Okay, so the angular momentum of ith particle is given by, ab kisi bhi particle ka, matlab, I mean, is equation ko hum istemal kaise karenge? The angular momentum of ith particle is the angular momentum of ith particle is देखिए आपके पास है एल आई, सो इसको हम कर लिखेंगे एल आई इज इक्वल टू आर आई, उस पार्टिकल की पोजीशन कहाँ है और उसका लीनियर मोमेंटम कितना है. फॉर एग्जांपल आप पहले पार्टिकल के लिए इस फार्मूले की यूज़ करना चाहते हैं तो आप लिखेंगे आई की जगह 1, और पोजीशन वेक्टर वो पहला पार्टिकल कहाँ है और उसका लीनियर मोमेंटम कितना है. ऐसे ही यदि आप दूसरे पार्टिकल को ढूंढना चाहते हैं तो आई की जगह 2, और R2 का मतलब क्या है कि एक्सिस ऑफ रोटेशन से जो दूसरे मास की लोकेशन कहाँ है गुणा उसका मोमेंटम कितना है. इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, ये सब वेक्टर क्वांटिटीज हैं. इसी तरीके से फॉर एग्जांपल आप 10वें पार्टिकल के लिए करना चाहते हैं L10, तो उसकी पोजीशन सबसे पहले कहाँ है और उसका मोमेंटम कितना है. दिस इज लाइक दैट, राइट? सो दिस इज हाउ वी कैन यूज दिस दिस कंसेप्ट ऑफ द इंडिविजुअल एंगुलर मोमेंटम टू द टोटल एंगुलर मोमेंटम, राइट? सो वी हैव पी इज इक्वल टू MB. यहाँ जो है PI इज इक्वल टू MIVI, और इसको आप कैसे इस्तेमाल करेंगे, इसको देख लीजिए आप. पहले पार्टिकल का मोमेंटम क्या होगा, P1,
पहले पार्टिकल का मास और पहले पार्टिकल की वेलोसिटी, और दूसरे पार्टिकल का जो लीनियर मोमेंटम होगा दूसरे पार्टिकल का मास और दूसरे पार्टिकल की लीनियर वेलोसिटी। सो दिस इज द वे। और nth पार्टिकल, कोई मान लो 15th पार्टिकल है तो उसको कैसे करेंगे आप? p15, 15th पार्टिकल का मास कितना है और 15th पार्टिकल का वेलोसिटी कितना है। ओके, सो दिस इज द वे हाउ यू कैन अप्लाई इट ओवर हियर। सो नाउ वी कैन राइट नाउ टोटल एंगुलर मोमेंटम ऑफ सिस्टम ऑफ पार्टिकल विल नाउ बी the total angular momentum of system of n particles सिस्टम ऑफ एन पार्टिकल एस। अब इसको हम टोटल एंगुलर मोमेंटम को कैसे लिख देंगे? टोटल एंगुलर मोमेंटम इज कैपिटल एल वेक्टर इज इक्वल टू द सम ऑफ, छोटे छोटे मोमेंटम को हम जोड़ देंगे, ये जोड़ दिया, यहाँ हम आई लिख देंगे, वन टू जितने भी आप पार्टिकल कंसिडर करते हैं, इसको आगे ब्रेक करके आप कैसे लिख सकते हैं? आर आई क्रॉस पी आई। ओके, यू कैन राइट इट लाइक दिस, राइट? दिस इज सो ईजी टू डू इट। इसको आप इक्वेशन नंबर वन आप कह सकते हैं और इसको आप इक्वेशन नंबर टू कह सकते हैं और इसको आप इक्वेशन नंबर थ्री कह सकते हैं। हमारा जो डिस्कशन था कि जो एंगुलर मोमेंटम ऑफ ए रिजिड बॉडी आप कैसे निकालेंगे, वो डिस्कशन हमारा यहाँ पूरा हुआ। अब हम अपनी डिस्कशन को एक्सटेंड करते हैं कि जो पूरी रिजिड बॉडी है उसके ऊपर टोटल टॉर्क कितना होगा। अब हम उसके ऊपर अपना ध्यान खींचने की कोशिश करते हैं। देखिए, उसको करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें सबसे पहले डिफरेंशियल लेना होगा। सो बाय डिफरेंशिएटिंग इक्वेशन नंबर, दिस इज द इक्वेशन नंबर थ्री वी हैव, बाय डिफरेंशिएटिंग इक्वेशन नंबर थ्री we have, by differentiating equation number 3 we have, if we differentiate equation number 3 but we have, aap isko differentiate kar dijiye, dl vector uska derivative aa jayega is equal to d upon dt of, this is a sum of all li, and this could further be written as this summation can be taken outside of all I particles, this is dli upon dt, right? And this is equal to, you know that this is equal to the torque of these all I particles, all right? So ultimately I can write now dl vector upon dt is equal to the sum of all the small torques, individual torques, जो छोटे छोटे जो टॉर्क लगेंगे एम वन के ऊपर, एम टू के ऊपर, एम थ्री के ऊपर, एम फोर के ऊपर, वगैरह वगैरह। अब हम इस पार्ट को आगे समझने की कोशिश करते हैं, इस पार्ट को हम सेपरेटली समझने की कोशिश करते हैं कि इसकी हम चर्चा कैसे कर सकते हैं। देखिए, ये जो टॉर्क ऑन आई अथ पार्टिकल होगा उसको हम लिखेंगे, उसकी पोजिशन कहाँ है उस पार्टिकल की, और उस पार्टिकल के ऊपर फोर्स कितना लग रहा है उस लोकेशन के ऊपर, ये इसका मतलब है। बट आप यहाँ देखें जरा, एक चीज़ आपको गौर से देखनी पड़ेगी कि जो सिंगल पार्टिकल में और रिजिड बॉडी में क्या फ़र्क है। सिंगल पार्टिकल एक अकेला इस तरीके का पार्टिकल है, वो आप रियलाइज कर सकते हैं, पर जो एक रिजिड बॉडी होती है, रिजिड बॉडी में क्या होता है, इट्स ए कलेक्शन ऑफ लार्ज नंबर ऑफ पार्टिकल। रिजिड बॉडी इज द कलेक्शन ऑफ लार्ज नंबर ऑफ पार्टिकल। तो उसमें होता क्या है, उसमें एक तो फोर्स लग सकता है बाहर से एक्सटर्नल, और एक जो है वो जो अंदर वाले पार्टिकल हैं ये एक दूसरे को परेशान करते रहते हैं, सो एक इंटरनल फोर्स लगता है। इसलिए मैं इस इंटरनल फोर्स को ब्रेक कर दूंगा, आई विल ट्राई टू राइट दिस, कि ये जो इंटरनल फोर्स है
सॉरी फोर्स ऑन आईथ पार्टिकल इट कुड बी ब्रोकन लाइक दिस, ये हो जाएगा आईथ पार्टिकल के ऊपर इंटरनल फोर्स प्लस आईथ पार्टिकल के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स, क्योंकि आईथ पार्टिकल के ऊपर दो फोर्स लग रहे हैं एक समय में. सो इसको हम ऐसे लिखते हैं, इसको मैं मार्क कर देता हूँ इक्वेशन नंबर 4, और हियर आई विल राइट इट एज इक्वेशन नंबर 5. सो नाउ टॉर्क इन इक्वेशन नंबर 5 कुड बी रिटन एज दिस इज पोजीशन ऑफ आईथ पार्टिकल, और आईथ पार्टिकल के ऊपर लगने वाले जो दो फोर्स हैं उसकी जगह आप ऐसे ले सकते हैं, आईथ पार्टिकल के ऊपर उनके एक दूसरे की वजह से कितना फोर्स है और आईथ पार्टिकल के ऊपर बाहर से कितना फोर्स है. आप इसको खोल दीजिए, दिस इज टॉर्क, इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी, सॉरी फॉर इट, दिस इज अ वेक्टर क्वांटिटी, सो यू कैन राइट नाउ आर आई क्रॉस आईथ पार्टिकल के ऊपर कितना इंटरनल फोर्स है, इसको वेक्टर भी लगाना है, वेक्टर क्वांटिटी, सो प्लस आर आईथ पार्टिकल क्रॉस आईथ पार्टिकल के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स कितना लग रहा है. परंतु हमने पढ़ा है कि जो इंटरनल फोर्स का कंसेप्ट है ये कैसा है, इट फॉलोज द न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन, इट फॉलो न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन, लॉ ऑफ मोशन. और उसमें हमने देखा है उसका मतलब है कि किन्हीं दो पार्टिकल्स को आप ले लीजिए, इसमें जो फोर्स है वो इक्वल और ऑपोजिट होता है एंड एक्ट्स ऑन सेम लाइन ऑफ एक्शन एंड हैव एंड एक्ट्स ऑन लाइन ज्वाइनिंग द पार्टिकल एंड एक्ट्स ऑन द लाइन ज्वाइनिंग द पार्टिकल द पार्ट. ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है और इसकी वजह से क्या होगा कि अब हमें अगले पेज पर चलना होगा. ड्यू टू दिस द टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ द ड्यू टू, हम ऐसा लिख देते हैं, ड्यू टू न्यूटन्स थर्ड लॉ द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ सभी फोर्सेस का जो कॉन्ट्रीब्यूशन होगा, कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ forces to the total torque is zero. तो जो अंदर के जो internal forces हैं उनका जो contribution to the total torque है वो zero आ जाएगा. So हम क्या कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा torque का expression था that was like इसको हम अब our expression for the torque was this torque was external torque plus torque on the ith particle, this is the internal torque, so this internal torque is equal to zero. So you are left with the torque on the ith particle is only the external torque. That is what we have concluded from here, right? So I can say now, as we have discussed in the previous equations, so now I can write that dl vector upon dt is equal to only the external torque. Only the external torque will contribute to the time rate of change of angular momentum. This is what we have to study about this. So I can now say from this equation, I mark this as equation number 7. I don't know the exact number of the equation, but mark it as equation number 7. So now from this equation, I can say that time rate of change of, this is the time rate of change of the total angular momentum of a system of particle about a point is equal to the sum of the external torque only, is equal to the sum of all external torque acting on the system about that point. So this is the generalization of the single particle case. जैसे हमने single particle को पढ़ा था,
उसी तरीके से सिस्टम ऑफ एन पार्टिकल्स के लिए ये बैलेंड रहेगा. एंड दिस इज द इज अ रोटेशनल एनालॉग ऑफ द सिंगल पार्टिकल फोर्स टू द रिजिड बॉडी नाउ. राइट, सो दिस इज ऑल अबाउट दिस आर्टिकल. थैंक यू. Ahead from this discussion, that now from conservation of angular momentum from equation number 7, this is conservation of angular momentum. This is very very interesting part of the text to study about. It is the conservation of angular momentum. So I'm going to discuss this now. This is the conservation of angular momentum. So this is what I'm going to discuss now. Now from equation number 7 onwards, so हम ये consider करते हैं कि यदि हम ये मान लें, if यदि हम ऐसा सोच लें कि आपकी rigid body के ऊपर जिसका structure कुछ इस तरीके से आप ले सकते हैं और इसमें वो लार्ज नंबर ऑफ पार्टिकल है, बिकॉज एनी रिजिड बॉडी और एक्सटेंडेड बॉडी इज द कंपोजिशन ऑफ द लार्ज नंबर ऑफ पार्टिकल्स. सो यदि इसके ऊपर जो एक्सटर्नल टॉर्क है वो नहीं लग रहा है, यू कैन इमेजिन इट लाइक दिस, इफ दैट एक्सटर्नल टॉर्क एक्टिंग ऑन दिस रिजिड बॉडी इज इक्वल टू जीरो, व्हाट डज दिस मीन? आप इक्वेशन नंबर 7 में पुट कर दीजिए, यूजिंग इन इक्वेशन 7 वी हैव, आप इस इक्वेशन में रख दीजिए, यू कैन राइट डी एल अपॉन डी टी इज इक्वल टू जीरो. एंड इफ डी एल अपॉन डी टी इज इक्वल टू जीरो, व्हाट डज दिस मीन? दिस मीन्स दैट, राइट, मैथमेटिकल लैंग्वेज में हम बात करने की कोशिश करते हैं कि जो डी एल अपॉन डी टी यदि जीरो के बराबर है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हमने समझने की कोशिश करनी है कि इसका मतलब जो ये क्वांटिटी है वो समय के साथ नहीं चेंज हो रही, और जो चीज़ समय के साथ ना बदले, मैथमेटिक्स ये बताता है कि ये चीज़ में बदलाव नहीं आ रहा है, इसका मतलब जीरो है, नहीं हो रहा कुछ नहीं. तो मैं ये कह सकता हूँ कि नहीं बदल रही, इसका मतलब एल जो है वो कॉन्स्टेंट है. ओके, सो एल इज कंजर्व, दिस इज कॉन्स्टेंट. सो एल एक वेक्टर क्वांटिटी है. यदि ये वेक्टर क्वांटिटी है तो इसके अपने कुछ कंपोनेंट्स हैं, जैसे इसका एक्स कंपोनेंट हुआ और इसका ये वाई कंपोनेंट हुआ और ये इसका जेड कंपोनेंट हुआ. यहाँ से समझना आपने ये है कि यदि एल कॉन्स्टेंट है, इसका मतलब ये क्या है कि ये इसके तीनों ही कंपोनेंट कॉन्स्टेंट है. मैं यूँ कहूँ कि यदि इसकी कोई फिक्स वैल्यू लेता हूँ मैं, कोई के वन, इसकी कोई अलग वैल्यू है कोई के टू, और इसकी कोई अलग वैल्यू है K3. सो इम्पॉर्टेंट बात इसमें यह है कि ईच ऑफ थ्री कंपोनेंट इज कंजर्व्ड. हर कंपोनेंट जो है कंजर्व्ड अलोंग इट्स एक्सिस. ओके, सो this is all about this conservation of angular momentum. Thank you. Application part of the torque. So how to find the torque, and you will learn the two things from here: how to solve the problem related to the torque and the cross product of two vectors as well. So yahan se aap do cheeze sikhenge ki ek to torque ki problem ko aap solve kar lenge, dusra hum cross product of two vectors ko kaise solve karte hain. तो आप देखिए सवाल, फाइंड द टॉर्क ऑफ ए फोर्स. तो आपके पास जो गिवन क्वांटिटी है, आपसे पूछा है कि आप टॉर्क निकालिए, और जो गिवन है आपके पास वो है फोर्स. फोर्स इज इक्वल टू 7i कैप प्लस 3j कैप माइनस 5k कैप. दिस इज द फोर्स. इसके यूनिट्स का कुछ दिया नहीं है. एंड द फोर्स एक्ट्स ऑन द पार्टिकल हुज पोजिशन वेक्टर इज, एंड अगली इंफॉर्मेशन जो है वो है आर वेक्टर, इट इज इक्वल टू आई कैप माइनस जे कैप
प्लस के कैप, राइट। सो द टॉर्क इज बेसिकली, हम फार्मूला इस्तेमाल करते हैं, टॉर्क जो है वो क्रॉस प्रोडक्ट है, दिस इज द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ द पोजिशन वैक्टर एंड द फोर्स एक्टिंग ऑन अ पार्टिकल एट दैट पॉइंट। सो नाउ हाउ टू फाइंड द टॉर्क देन, सो आई विल राइट इट नाउ लाइक दिस, टॉर्क इज द इज द वैक्टर प्रोडक्ट, मीन्स द आंसर विल बी वंस अगेन अ वैक्टर। सो इसको हम कुछ इस तरीके से सॉल्व करते हैं, इसका जो प्रोसेस है आप इसको ऐसे लिख दें, हम यहाँ लिख देंगे आई कैप जे कैप एन के कैप, कोऑफिशिएंट ऑफ आई लिख देंगे, सबसे पहले आर पहले है तो आप इसके कोऑफिशिएंट लिख दीजिए, आई का कोऑफिशिएंट यहाँ वन है और यहाँ माइनस वन है और यहाँ फिर प्लस वन है, राइट। और एफ के केस में इसको आप दूसरे नंबर पर लेंगे तो आई का कोऑफिशिएंट सेवन है और जे का कोऑफिशिएंट थ्री है और के का कोऑफिशिएंट जो है वो माइनस फाइव है। सो नाउ हाउ टू सॉल्व इट, आप इसको ऐसा करें, हमने क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ द टू वेक्टर्स में भी इसको एक्सप्लेन किया था, ये उसका एप्लीकेशन का समय है। आप पहले केस में रो और कॉलम देख लीजिए, ये जो कॉलम है ये कॉलम और ये रो, इन दोनों को आप डिलीट कर दीजिए और आप यहाँ से कंसिडर कर लीजिए, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए और नेगेटिव करके इसको यहाँ लिख दीजिए, माइनस वन इंटू माइनस फाइव इज प्लस फाइव एंड माइनस थ्री आई कैप, ऐसे लिख दीजिए माइनस जे कैप। अब आप यहाँ से इस रो को आप डिलीट कर दीजिए, कंसिडर मत करिए, इस कॉलम को मत कंसिडर करिए और उसके बाद आप इसको करिए यहाँ से, अब आप इसको मल्टीप्लाई करिए वन एंड माइनस फाइव दैट इज माइनस फाइव एंड माइनस सेवन, राइट। सो तीसरे केस में आप क्या करिए, प्लस दिस इज के कैप इनटू, अब आप अगले केस में क्या करिए, इस आप रो को रहने दीजिए और इस कॉलम को रहने दीजिए, आपके पास बचेगा वन एंड थ्री माइनस वन एंड सेवन, तो वन इंटू थ्री आपके पास आ जाएगा, दिस इज थ्री और माइनस सेवन, माइनस करके माइनस सेवन आएगा तो ये प्लस सेवन हो जाएगा, राइट लाइक दिस, राइट। सो यू आर लेफ्ट विद नाउ टू आई कैप, दिस इज टू आई कैप, दिस इज माइनस जे और यहां से आएंगे माइनस ट्वेल्व, दिस इज प्लस ट्वेल्व जे कैप, दिस इज प्लस ट्वेल्व जे कैप एंड प्लस टेन के कैप। So this is the way how we can solve the cross product and the torque from this problem. Okay. So this is the final answer of the question.